मीटर में ब्रेक बूस्टर लिमिटेड का वार्निंग आ रहा था और व्हीकल बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। क्या असली फॉल्ट ब्रेक बूस्टर में था या कहीं और? आइए पता लगाते हैं। हेलो गाइस, ये स्कोडा काइलाक व्हीकल है और इस व्हीकल का प्रॉब्लम है क्लस्टर मीटर में बहुत सारा वार्निंग लाइट आ रहा है और व्हीकल स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये इग्निशन का स्विच ऑन कर रहा हूँ और ये दिखा रहा हूँ आपको। एरर एयरबैग, एरर TPMS, ब्रेक बूस्टर लिमिटेड, ये सारा वार्निंग मैसेज आ रहा है। और एयरबैग का, TCS का, ब्रेक सिस्टम का, TPMS का और इंजन चेक लैम्प ऑन है क्लस्टर मीटर पे। और व्हीकल को स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। ये क्लच पेडल प्रेस किया हूँ और स्टार्ट कर रहा हूँ। ये देखिए क्लस्टर मीटर ऑफ हो गया जैसे ही इग्निशन स्विच ऑन किया। फिर से ट्राई कर रहा हूँ, ये देखिए फिर से ऑफ हो गया। व्हीकल में स्कैनर लगाया हूँ। ये देखिए व्हीकल में बहुत सारा फॉल्ट कोड आ रहा है, लेकिन इतने सारे फॉल्ट कोड को देखकर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ एक्टिव फॉल्ट कोड को डायग्नोस करूँगा क्योंकि वही करंट प्रॉब्लम बताता है। चलिए देखते हैं असली फॉल्ट क्या है। व्हीकल का इंस्पेक्शन करने के दौरान हमने कोल्टॉप ग्रिल रिमूव किया। ग्रिल के अंदर वायरिंग हार्नेस को चेक करने पर पता चला कि रेट ने बहुत सारा वायरिंग को डैमेज कर दिया है और कुछ वायरिंग का तो इंसुलेशन भी पूरी तरह डैमेज हो चुका है। और इसी वायरिंग डैमेज की वजह से ECM को सही से सिग्नल नहीं मिल रहा था और इसलिए व्हीकल स्टार्ट नहीं हो रही थी और क्लस्टर मीटर में मल्टीपल वार्निंग एंड स्कैनर में फॉल्ट कोड दिख रहे थे। व्हीकल का डैमेज वायरिंग को प्रॉपर वायरिंग डायग्राम के हिसाब से रिपेयर किया गया और रिपेयर कंप्लीट होने के बाद स्कैनर से सभी फॉल्ट कोड को डिलीट करके दोबारा से व्हीकल को स्टार्ट करके चेक करता हूँ व्हीकल स्टार्ट हो रहा है या नहीं। स्कैनर को कनेक्ट करके सारा फॉल्ट कोड डिलीट कर दिया हूँ। ये देखिए कोई भी फॉल्ट कोड नहीं है। और इसके बाद व्हीकल को स्टार्ट करके चेक करता हूँ व्हीकल स्टार्ट हो रहा है या नहीं। ये क्लच पेडल प्रेस करके स्टार्ट कर रहा हूँ। ये देखिए व्हीकल स्टार्ट हो गया है और क्लस्टर मीटर में सारा वार्निंग लाइट भी हट गया और इसी वायरिंग डैमेज की वजह से ही सारा प्रॉब्लम हुआ और वायरिंग रिपेयर करने के बाद प्रॉब्लम पूरी तरह सॉल्व हो चुका है। अगर आपको ऐसे ही रियल डायग्नोसिस और हाइडन प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं अगले वीडियो में।